क्या तुमने कभी सोचा आखिर खाना खाते वक्त हमें डकार क्यों आती है? तो सुनो, जब हम खाना खाते हैं तो खाने के साथ साथ कुछ हवा भी हमारे पेट के अंदर चली जाती है, और जब हम जल्दी जल्दी खाना खाते हैं तो ज्यादा हवा हमारे पेट के अंदर जाती है। और जब खाना अंदर जाता है तो भोजन नली, छाती और पेट के बीच एक दरवाजा होता है जो कि खाना निकलते समय खुल जाता है। और इसी दरवाजे के कारण जब हम सिर के बल उल्टे हो जाते हैं तो पेट में खाना या कुछ और नीचे से ऊपर की ओर नहीं आता। खैर, जब यह हवा पेट से नाली के बीच आती है तो एक कंपन करने लगती है, जिससे जब हम डकार लेते हैं तो एक आवाज पैदा होती है, और जब हमें डकार आती है तो ये सारी हवा बाहर निकल जाती है।